एसी लगी हुई तो जरूर देखी होगी। तो क्या आप जानते हैं कि वहाँ पर एसी का काम क्या होता है? अगर आप सोच रहे हो कि वह एसी लोगों को एटीएम में गर्मी ना लगे इसलिए लगाई जाती है तो आप बिल्कुल गलत हो, और ना ही वह एसी वहाँ के गार्ड के लिए लगाई जाती है। दरअसल वह एसी लोगों के लिए नहीं बल्कि उस एटीएम मशीन के लिए होती है, क्योंकि एटीएम मशीन से लोग 24 घंटे यूं ही पैसे निकालते रहते हैं। इसी बीच अगर मशीन का टेम्परेचर बढ़ गया तो बहुत बड़ी दिक्कत हो सकती है। हो सकता है कि एटीएम मशीन ठीक से काम न करे और पैसे देने में गड़बड़ी हो जाए, इसलिए वहां पर एसी लगाई जाती है ताकि एटीएम मशीन का टेम्परेचर ना बढ़े और